आज मोर टाइपिंग स्पीड एत शीघ्र बढ़ी मु केबे भाभी ही नथिली। हाँ भाई सेटा भी गोटे सप्ताहटे हेबो मु मझिरे छाड़ी देइथिली। एथिरु मु गोटे जिनिस शिखिबाकू पाइली कि गोटे जिनिस को तुम जेते टाइम देबो ताहा केबे वेस्ट जाई न थाए। मो वीडियो को देखि किछ जण भाई मोटिवेट होचंती एहा बड़ खुशीर कथा। देखंतु भाई प्रथम 10 मिनिट मोर 25 आसी जाइथिला। द्वितीय थर रे केते आसुची चालंतु देखिबा। तो सेटार मु किछ टाइम वेस्ट न करी द्वितीय थर पई स्टार्ट करनेली। आ सेटार मु कंटीन्यूअसली 10 मिनिट टाइपिंग कला पर देखंतु मोर टाइपिंग स्पीड एमिति किछ आसुची। फाइनली मोर 28 आसी गला भाई।